Yeah, Jainism is a religion of self-help. It talks about a non-violent, enlightened, compassionate way of living, how to conquer our lower instincts and rise to the level of godhood and liberate oneself from the cycle of transmigration. It doesn't believe in God incarnating. It believes in man evolving to the level of godhood. So this is briefly, and we talk of non-violence, non-absolutism, non-possession, detachment, compassion, and so many other values. It's basically a value-based lifestyle. Okay, Rajan? At present, we can only talk so much. Sunita, you can start. It's We can wait for 2 more minutes, ma'am. It's 7:58. Okay. MK Jain Saab is here. Jai Jinendra, sir. MK Jain Saab, हमारे दक्षिण के निर्मल कुमार जी सेठी है जो सारे यहाँ के प्रिजर्वेशन हेरिटेज साइट्स के प्रिजर्वेशन में लगे रहते हैं, आप और सरिता मैडम. MK Jain Saab. तिवारी साहब, जय जिनेन्द्र सर. तिवारी सर, he is a teacher of Shanti Swarup Sinha ji, and we are so happy to have him. He is a guest of honor today. Tomorrow we'll be having a 3-hour session where the Bhattarak of Mel Chittamur and Tirumalai will be joining us, and along with other guests of honor. So tomorrow the session will be at 7 o'clock, and 4 presenters we have for Tamil Nadu. They'll cover entire Tamil Nadu in different ways, the heritage centers. And Nitin made a wonderful presentation on the first day. He spoke about the 2000 inscriptions spread over different parts of Bangalore, different parts of Karnataka. And finally, we'll conclude with Nitin's presentation when he'll talk about Sharan Belgola, Jerusalem, and so many other things. So he's got 10 years of field experience. Tiwari sir and Sinha ji have devoted all their life for field work and all that. So this presentation, this series draws inspiration from the works of such experts in the field. And we'll be having on Orissa, on West Bengal, and all these places. So please do not miss any session. Please be with us. And really, you will, मतलब आपके आंखों में आंसू भी आएंगे और दिल का दर्द भी होगा कि इतनी अपनी धरोहर भारत में फैली हुई है. Ma'am, 8 o'clock. Yes, over to Ravichandran sir. Ma'am, 8 we can start. Yes, sir. Yes. Over to Sunita. Yes, Sunita. Yes, ma'am. Jai Jinendra, Jai Bharat, Jai Jin Sashan. I welcome each and everyone for this beautiful, wonderful session for this evening. I request that let us start this session with the Darshan Stuti. Darshanam Deva Devasya, Darshanam Papanashanam, Darshanam Swargasopanam, Darshanam Moksha Sadhanam, Darshanena Jinendranam, Sadhunam Undanena Cha, Nachiram Tishtate Papam, Chidrahaste Yatodakam, Vitaraghamukam Drashtva, Patmaraga Samaprabham, Naika Janmakritam Papam, Darshanena Vinashati. Darshanam jina suryasya samsara dvantanashanam bodhanam chitta padmasya samastata prakashanam darshanam jina chandrasya saddharma amruta varshanam janmadaha vinashaya vardhanam sukhavaridhe jivadi tattvam pratidarshakaya सम्यक्त्वमुख्याष्टगुणाश्रयाय प्रशान्तरूपाय दिगंबराय देवाधिदेवाय नमो जिनाय चिदानन्दैकरूपाय जिनाय परमात्मने परमात्मप्रकाशाय नित्यं सिद्धात्मने नमः अनन्तानन्त संसार सन्ततिच्छेदकारणम् जिनराज पदाम्बोज स्मरणं शरणं मम अन्यता शरणं नास्ति
त्वमेव शरणं मम तस्मात् कारुण्य भावेन रक्ष रक्षा जिनेश्वर नहि त्राता जगत्त्रये वीतरागात् परो देवो न भूतो न भविष्यति जिनेर्भक्तिर्दिने दिने सदा मेस्तु भवे जन्म जन्माकृतं पापं जन्म कोटि समार्जितं जन्म मृत्युर्जरामूलम् अन्यते चिन दर्शना अन्यते चिन वंदना Welcome everyone. I, on behalf of Department of Jainology, University of Madras and Sashan Jain College, Department of Jainology, Research Foundation in the Department of University of Madras Jainology and Jain Heritage from Bangalore, I welcome each and everyone. Today's guest of honor is a very great personality with us, who is Shuddhatma Prakash Sinha ji. He is a very great entrepreneur. He has done. Sunita, it is Shuddhatma Prakash Bharel sir. Sorry, Shuddhatma Prakash Bharel ji. I'm really sorry for it. He is a good motivational speaker, and also a great entrepreneur. He is also associated with Pandit Todarmalji Trust and also various association he has been organized. We also see he is the son of Pandit Hukum Chandji Barel, whose books we read in Parmagam courses. Neeta, he is the son of Ratan Chandji Barel. He is the son of Ratan Chandji Barel, and we read his books also. And in the end of each session, we also listen to the Shuddhatam song, which is written by him, and he has written various books also. We welcome you, sir, Barel sir, and now over to Barel sir. Let us listen to him about the thing. Thank you so much. Thank you very much, Sunita ji and Priyadarshana ji. Kal phone aaya Priyadarshana ji ka, to mujhe bahut khushi hui aapse baat karte hue. Aaj maine thoda aapke bare mein dekha, study ki, aur aap bahut mahan kaam kar rahe hain, acha kaam kar rahe hain. Ye launch jalti rehni chahiye. Sabse badi baat to ye hai, ye jo kaam hai ye hote rehna chahiye. Aaj hum baat karne ja rahe hain khajurao ke bare mein. मैं अगर धरोहर की बात करूं, जैन दर्शन के जिनागम के धरोहर की बात करूं, तो आई एम ऑडिबल? हेलो, यस सर, यस सर, ओके ओके, यस सर. तो हम अगर धरोहर की बात करें, तो मैं दो तरह से धरोहर की बात कर सकता हूं. एक मैं बात कर सकता हूं फिलोसॉफी की, मैं बात कर सकता हूं दर्शन की, और दूसरी मैं बात कर सकता हूं जैन मंदिर की, इतिहास की. दोनों धरोहर हैं. मैं एक तरफ की बात नहीं करना चाहता हूं कि मंदिर की मैं सुरक्षा की बात नहीं करना चाहता हूं, क्योंकि मंदिर की सुरक्षा की बात अगर हमने कर ली, और अगर हमने उस तत्व ज्ञान की बात नहीं की जो जैन दर्शन ने हमें दिया, जो जैन दर्शन है, तो फिर उन मंदिर के प्रति श्रद्धा भी नहीं होगी और कोई संभालने वाला भी नहीं होगा. हमने सिर्फ तत्व ज्ञान की बात की और हमारी ऐतिहासिक धरोहर को नहीं की, तो हमारी पहचान भी नहीं बनेगी. तो इसे दो तरह से हमें देखना चाहिए. और अगर हमने एक काम इस बार नहीं किया, तो हम वो गलती करेंगे जो भगवान महावीर से लेके 2600 वर्ष में आज तक नहीं हुई. क्यों? क्योंकि अगर एक बार भी ये गलती हो जाती है ना, एक बार भी ये गलती हो जाती, तो हमें वड़मों का मंत्र आज तक नहीं मिलता. अगर एक पीढ़ी दूसरी पीढ़ी को वड़मों का मंत्र नहीं देती, अगर एक व्यक्ति अपने दूसरे बच्चों को, अपने आने वाली पीढ़ी को अगर वड़मों का मंत्र कान में नहीं सुनाता, अगर हमारी माँ गोदी में रख के हमको 12 भावना नहीं सुनाती, तो शायद वो हम तक नहीं पहुंचते. और अगर हमने वो गलती कर दी, तो समझ लेना कि हमने अनंत पीढ़ियों के लिए वो गलती कर दी. उन तक वो नमों का मंत्र नहीं पहुंचने वाला है, उन तक नहीं पहुंचेगी वो बात. तो इसलिए बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है कि हमें ये करना होगा, और हमें इस बात का ध्यान भी रखना होगा. और अगर हमने मंदिरों की सुरक्षा की बात नहीं की, हमने अगर मंदिरों को, अपने जिन मंदिरों को की महत्व नहीं दिखाई, मैं सच बताता हूँ, आप लोग तो मद्रास में रहते हैं, हम लास्ट ईयर हम तमिलनाडु की यात्रा पर गए. बहुत सोचा तमिलनाडु की यात्रा पर क्यों जाएं, जाने से क्या फ़ायदा है,
कुछ है ही नहीं, कुछ है ही नहीं, मतलब हम जैसे लोगों को भी ये बैक ऑफ माइंड में इंप्रेशन था कि वहाँ कुछ नहीं है। लेकिन जब मैं पायलट करने गया तो मेरी आंखें फटी रह गई, जब मैं अपने बाकी 350 लोगों को जब वहाँ लेके गया तो मेरी आंखें फटी रह गई, 350 लोगों ने कहा कि ऐसी यात्रा हमने नहीं देखी। तो मैं पूछना चाहता हूँ गलती किसकी है, ये मेरी अपनी गलती है, मैं अपनी गलती मानता हूँ। क्यों? क्योंकि हम लोग अपने ही पुरातत्व को प्रमोट नहीं कर पाए, हम लोगों तक पहुंचा नहीं पाए, हम बता नहीं पाए, अपने लोगों में ही नहीं बता पाए। जाने दो जैनता समाज को, मैं तो कहता हूं कि क्यों नहीं तमिलनाडु के जो जिन मंदिर हैं, चाहे वो पोन्नूर का हो और चाहे वो कौन सा वो जगह थी जहां पत्थर में शिलालेख, जो पत्थर का शिलालेख है, वहां भगवान भगवान की छोटी छोटी प्रतिमाएं हैं, मैं नाम से तिरुमलई में भी, और एक मैं अभी भी नाम स्लिप हो गया मैंने तो उसका आइसक्रीम मेरी शेंजी हाँ, बड़े बड़े रॉक के ऊपर 24 तीर्थंकर की हाँ, रॉक के ऊपर 24 तीर्थंकर हैं, राइट, त्रिनादरकोंडम से हाँ जिंजी फोर्ट सर, जिंजी फोर्ट किट है हाँ, जिंजी फोर्ट, वो कितना गजब का है, वो तो मैंने अपने लैपटॉप की स्क्रीन सेवर में लगा रखा है, लोग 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 पागल हो गए उसे देख के। ये गलती मैं अपनी मानता हूं, मैं जिम्मेदार अगर व्यक्ति हूं समाज का तो मेरी गलती है, और जो जो इसमें काम कर सकते हैं उनको ये काम करना होगा, हम नहीं बता पाए लोगों को। खजुराहो की आज आप बात करने वाले हो, क्या कला है खजुराहो की, हम नहीं बता पाए, हम फेल हैं इस मामले में। ये जिम्मेदारी मैं अपने ऊपर लेता हुआ कह रहा हूं ये बात, मैं आरोप नहीं लगा रहा हूं, क्योंकि मैं कौन होता हूं आरोप लगाने वाला, मेरा काम है मुझे करना होगा। लेकिन आप लोग महान हैं जिस काम की शुरुआत आपने कही, लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि इस पे और काम करें, जिस पे और इसे प्रमोट करें, हमें प्रमोशन करना होगा, हमारी समाज वीक है इस प्रमोशन में। आप अमेरिका जाते हैं, आप ऑस्ट्रेलिया जाते हैं, वहां छोटी सी चीज होती है वो लोग इस ढंग से प्रमोट कर देते हैं कि हम उसे देखने के लिए पागल हो जाते हैं, जाके पता चलता है यार ये क्या कुछ जगह है, लेकिन ये उनका प्रमोशन है। हमारे पास हजारों साल पुराना पुरातत्व है, क्यों नहीं हम उस पर काम कर रहे हैं, हमें वो काम करना होगा और अपने तत्व ज्ञान को बचा के रखना होगा, ये तत्व ज्ञान कंठ में बचाना होगा, एक दूसरे व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को पहुंचाना होगा, और ये हेरिटेज के बारे में प्रचार करना होगा, बताना होगा, सुरक्षित रखना होगा। ये लोगों के दिलों में जाएगा तब सुरक्षित रहेगा, लोगों के दिलों में पहुंचेगा तब वो सुरक्षित रहेगा, और ये काम कर सकते हैं। आपने इसका बीड़ा उठाया है, आप बहुत बहुत धन्यवाद के पात्र हैं, प्रियदर्शना जी इसको लीड कर रही हैं, मैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं, और जो भी हमसे बन पड़े आप बताइए, हम लोग इस पर काम करेंगे, और लोगों को इस बात के लिए अलग अलग साधनों से, सोशल मीडिया बहुत बढ़िया साधन हो गया, पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं है, हम सोशल मीडिया पर डालेंगे लोगों तक चीजें पहुंचेंगी। हम क्यों मिसयूज करते हैं फेसबुक का, मिसयूज करते हैं यूट्यूब का, मिसयूज करते हैं व्हाट्सएप का, हम उसे यूज करें सही डायरेक्शन में तो शायद हम बहुत बड़ा काम कर पाएंगे। मेरा समय पूरा हो गया है, एक मिनट ज्यादा हो गया है, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर, थैंक यू फॉर योर टॉकिंग ऑन द इम्पोर्टेंस ऑफ हेरिटेज, विल श्योरली टेक केयर ऑफ इट सर। नाउ नेक्स्ट आई वुड रिक्वेस्ट द सेकेंड गेस्ट ऑफ ऑनर मिस्टर डॉक्टर मारुति नंदन जी तिवारी, ही इज अ वेरी ग्रेट एक्सपीरियंस्ड प्रोफेसर ऑफ बनारस यूनिवर्सिटी, हिंदू यूनिवर्सिटी एट वाराणसी। वी वेलकम यू सर, ही इज ऑल्सो अ वेरी स्पेशलाइज्ड इन the Indian art and architecture, where his importance on Jain culture. He has written lot of books which tremendously give us the glories about the culture which the Jainism importance is on. We also come to know that professor has done lot of works on books based on culture and various things. Now I would request Professor Sir Tiwari sir to move ahead. Move on to Professor sir. Thank you. Am I audible? Yes, sir. You're audible. First of all, I would like to thank Darshana ji, who yesterday night contacted me and wanted that I should say something on the occasion. And I'm really happy to be with you all and share some of my views, which is based on my personal own experience.
long experience of 40 years of traveling 40 to 50 Jain sites spread over from Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Gujarat, Rajasthan, Tamil Nadu, Maharashtra, Karnataka, Odisha, and whatnot. And I think, being a Brahmin, I have taken up this particular subject as a, when I was a student of MA, because I this was an impression that very little has been done particularly on Jainism and even lesser on Jain heritage as compared to Buddhism and Vedic Puranic tradition. I took it and I have been doing as a student and still I am doing, contributing in my own way. The main thing is, for the Jainas, I have to say something regarding how to look at, how to see and how to feel and how to worship in the temple, offer obeisance, pranam to the images of the Tirthankaras. They are not merely the form. Are we going to worship Rishabhnath as a form, human being? No. He is an embodiment of the entire value, philosophical, cultural, which is inculcated in Jain texts. And he's an embodiment of that. He's the epitome of Ahimsa. The image is the epitome, be it Rishabhnath, be it Parshvanath, be it Mahavir, or for that purpose, any of the 24 tirthankaras. Epitome of Ahimsa, which is the prime need of this time, not only of those ancient days. Because those images are not merely the past, should not be left and seen in the context of the past. We are worshipping them in the present for what? To get material things from the Vitaragi genus? Sorry to say, I am very candid. No. From Vitaragi Tirthankaras, if as a Jain worshipper or any worshipper goes and asks for material things, worldly things, it is really for you. He stands for the highest point of spirituality, non-possession, non-acquisition, non-violence, renunciation, tolerance, and all these value, I will not say principle of philosophy, value, perennial values, which are more relevant even today. So these images are the direct medium source to know Jainism, to be in touch and contact with physically Jainism by way of being in front of the Tirthankaras and offering our adoration, our worship, our whatever. So those images are to be viewed in the context of the value. And we should try to derive the inspirations. Then only it can be said that we could understand the real value of our heritage. Heritage not merely to be seen, not merely to be appreciated religiously, aesthetically, no. Now something beyond. Do we get something ethical, moral inspiration from them? Yes, we do get, because visually Tirthankar is before us when we go to a temple, Jain temple, and it is a unique contribution of the Jainas. So far as Jain heritage is concerned,
that it is only the images of the Jainas, Jin Tirthankaras, or Jinas or the Tirthankaras, which was never changed in course of time, right from the earliest down to the present day. Always in two meditative postures, Dhyana Mudra, Kaya Sarga. That characterizes the basic character of highest point of austerity. And from austerity comes the Tyaga, renunciation. And from austerity comes the sense of non-possession, non-acquisition. And these, then Ahimsa. And these are so important things which we can learn from these images. And what happened in other context? Vishnu has four hands, even more hands, different postures. Even Buddha, who started with the same yogic and you see, say, the stress on meditation, was changed in the form. He started giving the safety, protection, assurance, the worldly boons through Varada Mudra. But what happened with the Tirthankara images? No change, static. This staticness is the firmness of the Jain religion, which is well advocated through the images, the visual images, which are meant for worship, which are meant for inspirational aspect. How to work in then? In context of Jain heritage, we find the Jainas were very assimilative. The sharing is a very, very natural thing. I won't say borrowing. Borrowing is a wrong word. I would use sharing. And without sharing, no society, no religion can survive. And wonderful, harmonious sharing they did. And the sharing resulted into a number of such deities which were in early tradition, Vedic tradition. And that encouraged a very cordial relationship with the Vedic Brahmanic tradition art. And the result is what happens at Khajuraho. We have the Jain temples along with Brahminical temples. At Ellora, we have Jain and Brahminical caves. At Shravan Belgol, we have. At Halebid, we do have. At Osia, we do have. A number of sites are there where both were doing simultaneously with the same purpose, but the ways were different. So those heritage are not merely to be appreciated, to be seen only, but some inspiration that through worldly activities, we must try to gradually elevate. Well, first you go to the Tirthankar. He won't give you anything worldly. It is needless to go to him for that. This is just useless. He is Vitaragi, free from desire and passion. And for that purpose, Jainas have introduced a yaksha on right and yakshi on left. So yaksha and yakshi are there to grant you your desired worldly objects. But gradually in process, it was expected by the Jainas. They were great thinkers that you go for the worldly things that will be fulfilled through the figures of the yakshas and yakshis. And a day will come when you will just go beyond or above these worldly things and plane and will try to reach and touch the spirituality and the spiritual fragrance of the jinn images or the jinnas. So now today Parshuna temple Shanti Swarupi ji is going to take up, and whatever he speaks and yesterday what he spoke, You must consider that actually I am speaking. He has been my student. He has been working with me. He has all the materials. So my 40 years experience of traveling,
and Parshnath temple is wonderful, he will be telling you, so far as the assimilation is concerned. So far as the inscription of Pahil is concerned, he donated 7 Vatikas gardens. The names were Shankar Vatika, Panchayatan Vatika, Dhang Vatika. This assimilation. And on Parshnath temple, you will find the figures of the Brahminic deities, Shiva, Vishnu, Balaram, even Kamadev. So, Parshnath temple of 954 AD at Khajuraho is a unique example of the assimilation between Brahminical and the Jain faith. And this was the spirit in ancient time, and even today, the message is that this same spirit should remain for us present, in the present. So with these words, I think I have a little bit crossed my time, but I was tempted to say something since Priya Darshanaji has given me the opportunity to say. So I from the core of the heart, thank you everyone. Thank you. Thank you, sir. Thank you so much for your wonderful talk, sir. Yes, you have truly said where जहाँ पे शब्द बोलने कम पड़ जाते हैं या शब्द समझने में कम पड़ जाते हैं, लेकिन जैसे एक प्रतिमा या मूर्ति आती है सामने, तो उसको देखते ही ऐसा लगता है बिना कहे, बिना कुछ सोचे, सब कुछ अपने आप समझ में आ जाता है, और वो मूर्ति ही दिखलाती है कि कितनी शक्ति है अपने आप में रहने का. थैंक यू सो मच सर, इट वॉज अ वंडरफुल टॉक. नाउ मूविंग ऑन टू द कोर ऑफ द सेशन, द हार्ट ऑफ द सेशन, वेयर Dr. Shanti Swarup Sinha ji is going to take us to the Parshvanath temple at Khajuraho. Yesterday, it was a wonderful journey which Shanti sir has took us. Today, by continuing this, we are going to walk on towards Parshvanath temple. Shanti Swarup sir has done a tremendous work on this art and architecture, which has been proved yesterday, and it's also going to be proved today also. So let us all join together and enjoy this wonderful session by listening to Shanti Swarup sir. Now let's move on to Shanti sir. We welcome you, sir. सभी को मेरा जय जिनेंद्र. मेरी आवाज आ रही है क्या? Yes sir. Okay. Thank you. मेरा सौभाग्य है कि जिनसे सीखा, जिनसे जाना और जिन्होंने जैन कला सर आपका वीडियो ऑफ, आपका ऑडियो ऑफ कर दिया सर. आपको ऑडियो ऑन करिए शांति स्वरूप सर. प्लीज स्विच ऑन योर ऑडियो प्लीज. ये मेरा सौभाग्य है कि जिनसे मैंने सीखा और अभी आपने सुना. आवाज कम आ रही है सर. लो है सर. अभी आपने सुना मेरे गुरु प्रोफेसर मार्तिनंदन तिवारी जी से कि जो पहले प्रश्न आया था कि जैनिज्म क्या है, उसका कोर क्या है और क्यों है, तो एक तरीके से आपने सही ही कहा. मैं जैसे जिनकी वाणी सरस्वती है, शायद मैं उसी भूमिका में हूँ, अपने गुरु के उसी भूमिका में हूँ, और इसलिए मैं आभार प्रकट करता हूँ प्रियदर्शना जैन जी का मौका देने के लिए, आप सभी से संवाद करने के लिए और हमारे गुरु को उपस्थित करने के लिए, ताकि उनका आशीर्वाद मिल सके. और साथ ही साथ जो आयोजन समिति है, डिपार्टमेंट ऑफ जैनोलॉजी, मद्रास यूनिवर्सिटी, एसएसएस, शासन जैन कॉलेज, रिसर्च फाउंडेशन ऑफ जैनोलॉजी, जैन हेरिटेज सेंटर्स, इनके प्रति भी आभार व्यक्त करता हूँ कि इन्होंने इतने सुंदर और भव्य आयोजन को रखा आप सबके बीच. ज्यादा समय न लेते हुए हम सीधे अपने मूल मंतव्य पे आते हैं. और भारिल, लेकिन उससे पहले भारिल साहब ने एक बहुत महत्वपूर्ण बात की थी, वो ये था
कि हम जब तक, जो मैंने कल बात की थी कि जब तक हम अपने धरोहरों के प्रति अनुराग तीर्थ भाव नहीं रखेंगे तब तक न हम धरोहरों का विकास कर सकते हैं और न ही अपने धार्मिक उद्बोधन। तो इस दृष्टि से महत्वपूर्ण आपका उद्बोधन रहा, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो चलिए हम अपने सीधे मंतव्य पे आते हैं। आज का विषय है पार्श्वनाथ मंदिर खजुराहो, खजुराहो छतरपुर जिले में स्थित। खजुराहो अपने मंदिर मूर्तियों के लिए विश्व प्रसिद्ध है, ये हम सभी जानते हैं। और आज से लगभग 1200 वर्ष पूर्व चंदेल शासकों की राजधानी और कला स्थापत्य के प्रमुख केंद्र के रूप में इस स्थल की प्रसिद्धि उस समय भी थी और आज भी अपने अप्रतिम कला सौंदर्य, नागर शैली के विशाल मंदिरों, देव, अप्सरा, नायिका, मिथुन, मैथुन मूर्तियों के कारण पूरे विश्व भर में प्रसिद्ध है और उनके आकर्षण का केंद्र। चंदेल शासकों ने लगभग 9वीं सदी ईस्वी में 9th century AD में अपने पॉलिटिकल करियर की शुरुआत की। बेसिकली ये कन्नौज के गुर्जर प्रतिहार शासकों के सामंत हुआ करते थे और धीरे धीरे इन्होंने अपने अपने शक्ति का विस्तार किया और 9वीं सदी तक आते आते एक प्रमुख राजनीति केंद्र के रूप में इस्टेब्लिश होते हैं। और उनके उनका जो शासन क्षेत्र था, उनका शासन क्षेत्र खजुराहो, महोबा, कलिंजर, अजयगढ़, दुधई, चांदपुर, मदनपुर, देवगढ़ और जितने बड़े क्षेत्र में, और इन सारे क्षेत्रों में उन्होंने मंदिर और मूर्तियों के निर्माण की रचना की, क्योंकि वह कला और स्थापत्य के खुद ही प्रेमी थे और इसलिए हम इन सारे क्षेत्रों में इन सारी चीजों को देख पाते हैं। निश्चित रूप से इन सारे सेंटर्स में खजुराहो सबसे महत्वपूर्ण केंद्र रहा है। अभिलेखों में, साहित्य में, जो जो फॉरेन ट्रेवलर रहे हैं उनके उनके यात्रा वृत्तांत में खजुराहो के कई नाम मिलते हैं, जैसे खजुरवाहक, खजुरवाटिका, खजूरपुर, खजुरा, खजुरा, खजुराहा इत्यादि अनेक नाम मिलते हैं। तो ये प्रमाणित करता है कि ये लेकिन बीच में एक समय ऐसा आया जब यह मंदिर लोगों के उससे बाहर हो गए और बाद में कनिंघम और अन्य जो ब्रिटिशकालीन अन्वेषक रहे उन्होंने इस मंदिर को फिर से इन मंदिरों को खोजा, उन्हें प्रकाश में लाया। तो ये वर्तमान जो स्वरूप है उसको प्रकाश में लाने का श्रेय निश्चित रूप से उनको जाता है। खजुराहो वर्तमान में निसंदेह विश्व प्रसिद्ध है, यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर के रूप में सम्मिलित कर लिया गया है। परंतु खजुराहो के मंदिर और शिल्प का नाम आते ही जन सामान्य, विश्व के जन सामान्य में जो एक विशेष भाव पैदा होता है, आकर्षण तो है लेकिन एक जो विशेष भाव पैदा होता है और वो भ्रामक तथ्यों पर आधारित है, लेकिन वह भारतीय संस्कृति और उसकी आसमा को चोट पहुंचाते हैं। वर्तमान के चाहे प्रकाशन हो, मीडिया हो, स्थानीय गाइड हो, इन सारे लोगों ने मिलकर खजुराहो को एक काम कला के कला केंद्र के रूप में प्रचारित और प्रसारित किया। परिणाम ये हुआ कि यहाँ आने वाला प्रत्येक दर्शक पहले से ही एक मन, एक चश्मा लगा के आता है। उसे अन्य विशेषताएं, खजुराहो की अन्य विशेषताएं नहीं दिखाई पड़ती, जबकि भारतीय परंपरा में, भारतीय संस्कृति में मंदिर को वास्तु पुरुष की संज्ञा दी गई। आज जरूरत है कि हम अपनी संस्कृति के आलोक में इन मंदिरों को देखें, समझें और समझाएं।
और फिर जिन काल में निर्मित हुई, जिन आचार्यों के दिशा निर्देशन में बने, जिन आचार्यों की मनसा का ये परिणाम है, जिन जिन विचारकों के मनसा का परिणाम है, उन परिणामों को आज समझने की बहुत आवश्यकता है। क्योंकि खजुराहो वस्तुतः खजुराहो के मंदिर वस्तुतः उसी भारतीय आत्मा की जो चार मूल अवधारणाएं हैं, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, उनका मूर्तमान रूप है। और यही कारण है कि मंदिर पर इन चारों भावों का, चाहे वो हम वैदिक परंपरा, वैदिक पौराणिक परंपरा के मंदिरों की बात करें, जैन परंपरा के मंदिरों की बात करें, इन सारी जगह हमें इन चारों पुरुषार्थों का मानवीय रूप में रूपांकन मिलता है और सबको समान अवसर मिला। यानी मंदिर उस काल की संस्कृति, सामाजिक कार्य, उसकी अवधारणा, उसकी सोच और सामाजिक समरसता के प्रतीक होते हैं। और जब हम इस भाव से मंदिर को देखने जाते हैं, तब मंदिर का वैशिष्ट स्वतः बढ़ जाता है। मंदिर का वैशिष्ट हम आप नहीं बढ़ाते, मंदिर इन सारी विशिष्टताओं को लिए हुए है। लेकिन हम पहले से ही अगर कोई चश्मा पहन के गए तो पता लगता है कि मंदिर में हम एक कार्य के लिए, किसी एक कार्य के लिए जाते हैं और पूरे मंदिर को छोड़ के चले आते हैं। यह उस मंदिर के साथ अन्याय होता है। खजुराहो पर अनेक लोगों ने काम किया है, अध्ययन भी किया है, उसे प्रकाशित भी किया है। खजुराहो के जैन मंदिर पर अभी मेरे गुरुजी बोल रहे थे, आप इस पुस्तक को देख सकते हैं। अगर आप इसे थोड़ा बड़ा करें तो स्पष्ट दिखाई देगा। खजुराहो का जैन पुरातत्व, यह एक संपूर्ण पुस्तक है जिससे आप खजुराहो के जैन पुरातत्व के बारे में स्पष्ट रूप से समझ सकते हैं। और दूसरी किताब जो अभी हाल में ही हम दोनों लोगों के साथ में आई, वो है जैन आर्ट एंड एस्थेटिक। जैन आर्ट एस्थेटिक ने लगभग संपूर्ण भारत के सभी पुरास्थलों को अपने में समाने की कोशिश की है, उसे देखने की कोशिश की है, उसे समझने की कोशिश की है। और जैसा कि अभी गुरुजी बोल रहे थे, उस दृष्टि से उसके उसके वैशिष्ट को भी समझने की कोशिश की। इसके अलावा कनिंघम, कृष्णदेव जी, रामाश्रय अवस्थे जी, स्टेला क्रेमरिस, ओसी गांगुली, नीरज जैन जी, तमाम लोगों ने इस पे काम किया। और 1985 में इसी जगह तिवारी सर ने एक साइट सेमिनार, इंटरनेशनल साइट सेमिनार का आयोजन किया था, वह भी प्रकाशित है, और खजुराहो इन पर्सपेक्टिव करके 1987 में, संभवतः 1985 में यह सेमिनार हुआ था, 1987 में यह प्रकाशित हुई थी। तो जब तक हम इस रूप में इन चीजों को बिना पढ़े, बिना देखे, बिना समझे अगर हम जाते हैं तो हमें इन सारी परेशानियों से होकर गुजरना पड़ता है। चलिए पहले एक मोटी मोटा खजुराहो के मंदिर हैं क्या, उनकी रूपरेखा क्या है, इसको समझ लेते हैं। खजुराहो के सभी मंदिर नागर शैली के हैं और नागर शैली के पूर्ण विकसित और श्रेष्ठतम उदाहरण है। मंदिर की विशेषता यह है कि मंदिर की जो स्थापत्य योजना है उसमें मानव, देव, पशु, वनस्पति, इन सभी को समवेत रूप से दर्शाया गया है। खजुराहो के मंदिर मूलतः वैदिक परंपरा के शैव, वैष्णव, शौर संप्रदाय से संबंधित हैं और जैन परंपरा से भी संबंधित है। लेकिन यहां पर किसी बौद्ध
मंदिर के अवशेष हमें नहीं मिले हुए हैं। यानी खजुराहो में दो ही परंपरा के मंदिर मिलते हैं, वैदिक पौराणिक परंपरा और जैन परंपरा के। अगर हम ग्राउंड प्लान के हिसाब से देखें तो खजुराहो के मंदिर एक ऊंचे जगती पर स्थित हैं, गर्भगृह, अंतराल, मंडप, अर्धमंडप से युक्त हैं। इसके साथ साथ जो पूर्ण विकसित मंदिर हैं, उनमें वो सांधार शैली के मंदिर हैं, यानी वह प्रदक्षिणा पथ से युक्त हैं, जैसे लक्ष्मण मंदिर, पार्श्वनाथ मंदिर, विश्वनाथ मंदिर, कंदरिया महादेव। अगर हम एलिवेशन की दृष्टि से देखें तो एलिवेशन की दृष्टि यानी ऊर्ध्व छंद जिसे कहते हैं, खजुराहो के मंदिर जगती उसके ऊपर लंबाकार ऊपर उठने वाला अधिष्ठान, अधिष्ठान उसके बाद जंघा या मंडोवर जिसे कहते हैं, फिर वरंड है, अंग शिखर है, शिखर है, आमलक है, और इससे पूरी एक रचना तैयार होती है। तीसरी विशेषता है कि जंघा पर लगभग सभी मंदिरों पर तीन या दो समानांतर पंक्तियां हैं, जिन पर गंधर्व, विद्याधर, देव, देवयुगल और बीच बीच में अप्सरा, नायिका और ब्यालों की आकृतियां हमें दिखलाई पड़ती हैं। खजुराहो के कुछ मंदिर पंचायतन प्रकार के भी मंदिर हैं, जैसे लक्ष्मण मंदिर, विश्वनाथ मंदिर। पंचायतन प्रकार के मंदिर वो होते हैं जिसमें मध्य में मूल मंदिर होता है और किनारे चारों किनारों पर चार अन्य मंदिर होते हैं, चारों किनारे पर चार अन्य मंदिर होते हैं, और इस और वो चारों मंदिर जो लघु मंदिर होते हैं वो किसी अन्य देवता को समर्पित होते हैं, अन्य उसको समर्पित होते हैं। ऐसे मंदिरों को हम पंचायतन प्रकार के मंदिर कहते हैं। हम अब सीधे स्लाइड से बात करें तो ज्यादा उचित होगा। स्लाइड प्लीज। वर्तमान में खजुराहो में कुल 25 मंदिर सुरक्षित अवस्था में है। एक आप और जोड़ सकते हैं जो अभी हाल में ही मिला है, वह मंदिर है शिव को समर्पित बीज मंडल के नाम से जाना जाता है। तो इस तरीके से जो सुरक्षित अवस्था में है वो 25 ही है, और इन्हें साधारण नेक्स्ट प्लेस इन्हें साधारणतया हम तीन समूहों में बांटते हैं। पूर्वी समूह, आप इसमें देखें नीचे आपको नॉर्थ साउथ का एरो दिख रहा होगा, और जो लालगुआ महादेव टेंपल से लेकर वराह टेंपल तक का हिस्सा है, ये जो हिस्सा है ये पश्चिमी समूह का हिस्सा है। वामन मंदिर से लेकर पार्श्वनाथ मंदिर तक का हिस्सा ये है पूर्वी समूह, और जो नीचे आपको दो मंदिर दिख रहे हैं वह दक्षिणी समूह के मंदिर हैं। तो पश्चिमी समूह में सबसे ज्यादा जो मंदिर हैं वो पश्चिमी समूह में हैं। इनमें विश्वनाथ, कंदरिया महादेव, देवी जगदम्बी, चित्रगुप्त, 64 योगिनी, लालगुआ, मातंगेश्वर, नंदी, पार्वती, वराह मंदिर, ये सभी वैदिक परंपरा, वैदिक पौराणिक परंपरा से जुड़े हुए हैं। पूर्वी समूह में तीन मंदिर वैदिक पौराणिक परंपरा से संबंधित हैं, वराह, वामन, जावेरी और ब्रह्मा मंदिर। इसके अलावा तीन बड़े मंदिर घंटई, आदिनाथ और पार्श्वनाथ के अलावा जो शांतिनाथ जैन टेंपल कॉम्प्लेक्स है, यह पूरा का पूरा जैन परंपरा से संबंधित है। दक्षिणी समूह में केवल दो मंदिर हैं, दूलादेव और चतुर्भुज। अब बात आती है जिसपे हमारा मूल फोकस है। स्लाइड प्लीज। हाँ, आपके सामने यह पूरा जैन टेंपल कॉम्प्लेक्स है। जो व्हाइट कलर में दिख रहे हैं ये नवीन मंदिर हैं, पुराने अवशेषों पर नवीन मंदिर की रचना है। ये भी 19वीं सती ईस्वी, 18वीं के अंत और 19वीं के प्रारंभ में ये मंदिर बने, और आप देख सकते हैं कि ये शैली में बिल्कुल अलग।
ये पुराने अवशेष पर नवीन मंदिर है। पीछे आपको दो बड़े मंदिर दिखाई पड़ रहे होंगे, जिसमें पहला वाला है पार्श्वनाथ मंदिर और उसके पीछे वाला है, उसके पार्श्व में जो दूसरा मंदिर है वो है आदिनाथ मंदिर। लेकिन एक बात यहाँ पर मैं स्पष्ट कर दूं, खजुराहो के सारे मंदिर दिगंबर परंपरा से हैं। दूसरी बात, अधिकांश मंदिर और मूर्तियां प्रथम तीर्थंकर आदिनाथ को समर्पित हैं। अब आते हैं नेक्स्ट प्लीज। राइट, खजुराहो का पार्श्वनाथ मंदिर आप सामने देख रहे हैं, ऊपर लक्ष्मण मंदिर है और नीचे पार्श्वनाथ मंदिर। लक्ष्मण मंदिर चंदेल शासक यशोवर्मन के द्वारा बनाया गया और पार्श्वनाथ मंदिर जैन, आप कह सकते हैं कि जैन व्यापारी पाहिल के द्वारा बनाया गया। सेम डायमेंशन में और बड़े बड़े वास्तुशास्त्री कला समीक्षकों ने कलात्मक दृष्टि से लक्ष्मण मंदिर को खजुराहो का सर्वश्रेष्ठ मंदिर बताया है। और उस दृष्टि से जब हम पार्श्वनाथ की तुलना करते हैं, और उन्होंने ही ये बात कही है कि कृष्णदेव जी जैसे लोग इस बात का अनुमोदन करते हैं कि लक्ष्मण मंदिर के समतुल्य है पार्श्वनाथ मंदिर। और यह महत्वपूर्ण बात है, एक मंदिर राजा के द्वारा बनवाया जा रहा है और एक मंदिर उसी क्षेत्र में एक व्यापारी के द्वारा बनवाया जा रहा है। सेम डायमेंशन, सेम आप कह सकते हैं कि कलात्मक दृष्टि से महत्वपूर्ण। तो इस दृष्टि से पार्श्वनाथ मंदिर खजुराहो के, और दूसरी महत्वपूर्ण बात क्या है कि पार्श्वनाथ मंदिर खजुराहो के जैन मंदिरों में सर्वाधिक प्राचीनतम भी है और सर्वाधिक सुरक्षित भी है। स्थापत्यगत योजना हो, मूर्ति अलंकरण की दृष्टि हो, पार्श्वनाथ जैन मंदिर जैन मंदिरों में विशालतम है, सर्वोत्कृष्ट है, ये बात मैं पहले भी कर चुका हूं। लेकिन दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि यह संधार प्रकार का, यानी अंतर प्रदक्षिणा पथ से युक्त, छज्जेदार वातायनों से युक्त मंदिर है जो पूर्वाभिमुख है। इसकी और एक विशेषता है, नेक्स्ट प्लीज। ये उसका फ्रंट व्यू है, पूर्वाभिमुख मंदिर है, सामने आप अर्ध मंडप, फिर मंडप और उसके बाद गर्भगृह। नेक्स्ट प्लीज। इस पे थोड़ी देर बाद आते हैं, चलिए पहले इस मंदिर की बात कर लेते हैं, फिर नेक्स्ट थोड़ा और पीछे जाए, बैक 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 बैक, यस। तो मैं बात कर रहा था कि लक्ष्मण मंदिर, यानी जो 1930 से 1950 ईस्वी के आसपास का है, के मध्य बना, पार्श्वनाथ का मंदिर शिल्प की दृष्टि से पर्याप्त समानता रखते हैं। और एक महत्वपूर्ण बात और है कि लक्ष्मण और पार्श्वनाथ मंदिरों पर ही केवल कृष्ण लीला के दृश्य हैं, राम सीता हनुमान के दृश्य हैं, बलराम रेवती की मूर्तियां हैं, और इन दोनों मंदिरों पर यमलार्जुन के दृश्य हैं जो खजुराहो के किसी अन्य मंदिर पर नहीं दिखाई पड़ते। स्वतः ही इनके बीच सामाजिक समरसता, उसके वैशिष्ट और तमाम चीजों की तरफ हमें संकेत करते हैं। अब आते हैं हम पार्श्वनाथ मंदिर। पार्श्वनाथ मंदिर, नेक्स्ट प्लीज। जैसा कि मैं कह रहा था कि यह जो मंदिर है आपके सामने, इसमें अर्धमंडप सामने आप देख रहे हैं, चार स्तंभों पर आधारित अर्धमंडप है, उसके बाद अंतराल के बाद महामंडप और अंतराल के बीच फिर आपका गर्भगृह और शिखर से युक्त ऊर्ध्वाधर योजना है आपके सामने।
नेक्स्ट प्लीज, नेक्स्ट प्लीज, राइट। अब जरा इसका फ्रंटल व्यू देखें, फ्रंटल व्यू, बैक, यस, फ्रंटल व्यू देखें। ऊंची जगती पे होने के बावजूद फिर एक ऊंचे अधिष्ठान पर स्थित होना इसका, जो इसके इसके एलिवेशन को स्वतः ही बढ़ा देता है, और ये आपके सामने अर्धमंडप का प्रवेश द्वार है। इस प्रवेश द्वार की सबसे प्रमुख विशेषता आप देखें कि ललाट बिंब, जो जिसे डोर लिंटल कहते हैं, मध्य में चक्रेश्वरी, गरुड़ वाहना चक्रेश्वरी आपको दिखाई पड़ रही हैं, और नीचे गंगा और यमुना की मूर्तियां दिखाई पड़ रही हैं। जो कल जो बात हो रही थी कि ब्राह्मण वैदिक पौराणिक परंपरा और जैन परंपरा के मंदिरों में मूलतः कोई स्थापत्य योजना में कोई अंतर नहीं होता, जो भी अंतर होता है वो अंकन की दृष्टि से अंतर होता है। और आप नीचे देखें, नेक्स्ट प्लीज, नेक्स्ट प्लीज, राइट। अब यह डोर लिंटल का पार्ट है, अर्धमंडप के डोर लिंटल का पार्ट, जिसमें मंडप में आप प्रवेश करने वाले हैं। यहां पर आपको एक तरफ बीच में मध्य में आपको दिखाई पड़ रही है चक्रेश्वरी, गरुड़ वाहना चक्रेश्वरी, मानव देहधारी गरुड़ वाहना चक्रेश्वरी। उनके पार्श्वों में नवग्रह, ऊपर तीर्थंकरों की पूजा करते हुए जैन साधु, और उसके ऊपर आपको अन्य आकृतियां दिखाई पड़ रही हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण क्या है? सबसे महत्वपूर्ण है कि यह मंदिर, इस मंदिर का नाम है पार्श्वनाथ मंदिर। ललाट बिंब पे कौन है? प्रथम जिन आदिनाथ की यक्षी चक्रेश्वरी, यानी यह मंदिर, यह मंदिर का ललाट बिंब ये कह रहा है कि यह मंदिर पार्श्वनाथ नहीं बल्कि आदिनाथ को समर्पित रहा होगा। और दूसरी महत्वपूर्ण बात, एक तरफ चक्रेश्वरी के, एक तरफ सरस्वती और दूसरी तरफ लक्ष्मी, जो सामाजिक समरसता, सामाजिक आवश्यकता दोनों को प्रतिबिंबित करता है, यह महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट प्लीज देखें, यह है उसका लोअर पार्ट, उसी डोर जैम का लोअर पार्ट। लोअर पार्ट में एक तरफ आपको मकर दिखाई पड़ रहा होगा और दूसरी तरफ आपको एक तरफ मकर और दूसरी तरफ कच्छप, यानी टोरोटाइस, और ये दिखाई पड़ रहे हैं। यानी ये किसका अंकन है? ये गंगा यमुना का अंकन है, और इसी गंगा यमुना का अंकन प्रारंभ हुआ था देवगढ़ से। यानी मंदिर के निर्माण में वस्तुतः कोई अंतर नहीं होता। और नीचे देखिए, जो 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 आपका बेस है उस पर नृत्य और गायन, यानी तीनों स्थितियां, ऊपर आध्यात्मिक संसार, नीचे जीवन की आवश्यकता। और आवश्यकता क्या? आवश्यकता ये गंगा किसका प्रतिनिधित्व तो करती है? सत्य, निष्ठा, और यमुना भक्ति, क्योंकि इनके बिना भक्ति और बिना आस्था के मंदिर में प्रवेश करना, मंदिर में प्रवेश करने का कोई प्रयोजन नहीं है। वस्तुतः इन मूर्तियों के माध्यम से इसी बात को रेखांकित करने का प्रयास किया गया है। नेक्स्ट प्लीज। अब जरा अंदर मंडप के अंदर हम प्रवेश कर गए, और जो गर्भगृह का मुख्य द्वार है उसे हम देख रहे हैं कि अंदर हमें एक काले पाषाण की, कृष्ण पाषाण की, पार्श्वनाथ की प्रतिमा दिखाई पड़ रही है। लेकिन उससे पहले हम जरा इसका डोर फ्रेम देख लें, गर्भगृह का डोर फ्रेम देख लें। गर्भगृह के डोर फ्रेम में स्पष्ट रूप से तीर्थंकर मूर्तियां बनी हुई हैं, मध्य में भी और किनारे भी तीर्थंकर, दो ध्यानस्थ मूर्तियां ऊपर नीचे बैठी हुई हैं, और किनारे में दो कायोत्सर्ग में और दो ध्यानस्थ मूर्तियां हैं। मध्य में ऊपर की तरफ दो ध्यानस्थ मूर्तियां हैं, और नीचे की तरफ आप देखें तो आपको दिखाई पड़ेगा, स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ेगा कि नवग्रहों का अंकन है। और ये नवग्रह खड़े हुए नवग्रह है, जिसमें कि सूर्य से लेकर राहु केतु तक का अंकन है, ये महत्वपूर्ण मानता है। और ऊपर तीर्थंकरों के
तीर्थंकर के पूजा का दृश्य, और नीचे आप देखें फिर वही गंगा और यमुना की परिपाटी है। यानी वह जो मूल भावना थी वहां पर भेद नहीं था, वहां पर कोई भेद नहीं था, वह वैदिक परंपरा या जैन परंपरा में भेद नहीं रखते थे। वह मूल ये जिसकी बात सर कर रहे थे कि जो जो आदर्श थे, जो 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 वैल्यूज थे वह महत्वपूर्ण थे, और वो वैल्यूज सभी जगह एक जैसे थे। नेक्स्ट प्लीज। अब आते हैं मंदिर के अंदर, हम गर्भगृह में प्रवेश कर गए, और गर्भगृह में जो मूल प्रतिमा है वह मूल प्रतिमा वर्तमान में जो रखी हुई है वो काले पाषाण की स्पष्ट रूप से पार्श्वनाथ दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन वह जिस पीठिका पर विराजित है वह अगर उस पीठिका को हम ध्यान से देखें तो दोनों के पाषाण बिल्कुल अलग है। यानी यह प्रतिमा बाद में स्थापित की गई, और यह पीठिका है किसकी, तो जरा इधर इस साइड आ जाएं आप। तो सबसे पहले इस पीठिका, इस पूरे परिकर में जो पीठिका का अंश है वहां पर आपको वृषभ दिखाई पड़ रहा है, और वृषभ लांछन है ऋषभनाथ का, और दोनों किनारों पर, पीठिका के दोनों किनारे पर जो यक्ष और यक्षी हैं जिन्हें हमने बड़ा करके आपको दिखाया हुआ है, एक तरफ गोमुख यक्ष हाथ में परशु आप देख सकते हैं वृषभ पर विराजमान है, और दूसरी तरफ किरीट मुकुटधारी गदा और चक्र धारिणी चतुर्भुजा अंबिका जो हैं वो मानव देहधारी गरुड़ पर स्थित है। और ये दोनों यक्ष और यक्षी, अंबिका यक्षी अंबिका नहीं है, यक्षी चक्रेश्वरी है। ये दोनों यक्ष, हाँ ये चक्रेश्वरी, तो चक्रेश्वरी और गोमुख ये यक्ष यक्षी तीर्थंकर ऋषभनाथ से संदर्भित है, उनके यक्ष यक्षी हैं। यानी यह मंदिर पूरी तरह ऋषभनाथ को समर्पित है, और यह ऋषभनाथ का मंदिर रहा है, न कि पार्श्वनाथ का मंदिर रहा है, पहली बार। नेक्स्ट प्लीज। इस मंदिर की एक खूबसूरती और है, यह खजुराहो का अकेला, और संभवतः हमें कहीं और का तो नहीं पता है, हो भी सकता है, इसमें दो देवालय हैं। एक मूल देवालय है जिसका आप लंबा शिखर देख रहे हैं, और अभी थोड़ी देर पहले आपने आदिनाथ की पीठिका पर पार्श्वनाथ के दर्शन किए, जो पूर्वी प्रवेश द्वार से आप प्रवेश करते हैं, क्योंकि यह मंदिर पूर्वाभिमुख है। यह दो देवालयों का संयुक्त, क्योंकि इसके पश्चिम तरफ भी एक देवालय है, उपदेवालय, और जिसे आप सामने देख पा रहे हैं, साइड में भी देख पा रहे हैं, सामने भी देख पा रहे हैं, और दोनों तरफ से देखने पर आपको दो देवालय होने का भान मिलेगा। नेक्स्ट प्लीज। अब जरा इसे देखें, इस देवालय का महत्व देखें। यह देवालय भी ऋषभनाथ को समर्पित है, इसमें जो प्रतिमा है वह ऋषभनाथ की है, और खास करके ललाट बिंब पर देखें, एक तरफ सरस्वती, दूसरी तरफ लक्ष्मी, बीच में चक्रेश्वरी, नीचे देखें गंगा और यमुना। नेक्स्ट प्लीज। और उसके साथ साथ मिथुन आकृतियां और तमाम जो द्वार शाखाओं पे अंकन है, वेजिटेशन का अंकन है, वो अलग है। दूसरी बात देखें, इस गर्भगृह में जो मूल प्रतिमा प्रतिष्ठित है, उस प्रतिमा के नीचे जहां सिंह बना हुआ है वहां पर लांछन के रूप में देखें, यहां पर लांछन के रूप में देखें, तो आपको स्पष्ट रूप से प्रतिमा के नीचे सिंह और चक्र के बीच में आपको लांछन के रूप में वृषभ दिखाई पड़ेगा, पहला प्रमाण। दूसरा प्रमाण है कंधे पर लटकती जटाएं, यह ऋषभनाथ। और जरा कंपोजिशन देखें, पूरे फिगरल कंपोजिशन देखें, वो टिपिकल 10th सेंचुरी एडी का पूरा कंपोजिशन है, पूरा वह जो खजुराहो का कलाकार है वह सुंदर अभिव्यक्ति के साथ सामने आता है, और आप अंदाजा लगाएं कि जो मूल प्रतिमा रही होगी वह कितनी सुंदर रही होगी। आप बगल में देख रहे हैं कि
आपको सीलिंग दिखाई पड़ रहा है और सीलिंग भी पद्म अलंकृत सीलिंग है और वो भी बहुत सुंदर है। इसके बाद नेक्स्ट प्लीज, जो आप सीलिंग देख रहे थे ये ऊपर सीलिंग और सीलिंग के चारों तरफ देव आकृतियां बनी हुई हैं। ऊपर सीलिंग के चारों तरफ एक देव आकृतियों का अंकन हुआ है और यहाँ पे जो ब्रैकेट बना हुआ है वो उतना ही सुंदर आपको दिखेगा जैसे कि आप दिलवाड़ा या कुंभारिया में वो जिसे कहें कि तोरण आप देखते हैं, उतना ही सुंदर कार्विंग मिलेगी। फिलहाल इस फिगर को दिखाने का जो गंगा ऑन डोर जैम विद द वेरी इंपॉर्टेंट इंस्क्रिप्शन अबाउट टेम्पल अर्धमंडप, यह बहुत महत्वपूर्ण है जिसकी चर्चा गुरुजी थोड़ी देर पहले कर रहे थे। जरा इस अभिलेख को देख लें, ये आप सामने ब्लैक में एक छोटा सा ब्लैक हिस्सा दरवाजे के पार्श्व में एक ब्लैक हिस्सा कुछ लिखा हुआ देख रहेंगे, वही अभिलेख है और जरा उस अभिलेख का डिटेल देखें। नेक्स्ट प्लीज। और यहां से हम बात शुरू करते हैं समरसता की, सामंजस्यता की, जैन परंपरा और वैदिक परंपरा के आपसी सह संबंधों की। इसमें ये टोटल 11 लाइनों का अभिलेख है और कहता क्या है, पहली लाइन में कहता है ओम संवत 1011 समय, तीसरी लाइन में है स्वजन जनित तोषो धंग राजेन, चौथी लाइन कहता है मान्य प्रमणति जिन नाथोय भव्य पाहिल, पांचवी लाइन है पाहिल वाटिका चंद्र वाटिका, छठी लाइन में है लघु चंद्र वाटिका शंकर वाटिका पंचायत तल वाटिका आम्र वाटिका धंगवाड़ी और महत्वपूर्ण क्या है आठवीं लाइन पाहिल वंशे, और उससे भी ज्यादा सबसे अंतिम लाइन यानी नवी लाइन तो बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है, वह इस मंदिर की आत्मा है। और वो कहता क्या है तस्य दासस्य दासोयम मम दति अस्तुपाल एत, और दसवीं लाइन में महाराज गुरु श्री वासव चंद्र। कहने का मतलब क्या है, पहली बात कि पार्श्वनाथ मंदिर नहीं था, यह आदिनाथ मंदिर था जो आपके इसमें आ जाता है। वो कहता है दैट्स सर, आपकी आवाज नहीं आ रही है सर। शांति सर जी, शांति सर जी, ma'am, his connection is lost, ma'am. You can brief the audience, ma'am. Priya, ma'am. Yeah. Just let me know. He was talking about the inscription that is written in the black slab over there, and the English translation is given on the right. He just read it out, and in the third or fourth line, it says that it is the Adinatha temple. Adinatha temple built by Pahil. And the Acharya's name is also given, Vasava Chandra. Okay, it was inspired by him. And then it talks about the Vatikas. Vatika means the gardens, the seven Vatikas. They're all mentioned in the slab over here. So you have the Chandra Vatika. The gardens are named as Pahil Vatika, Chandra Vatika, Laghu Chandra Vatika. Vatika means a garden. Shankar Vatika, Panchayatan Vatika, Amra Vatika, and the Dhanga Vatika. Okay, and Dhanga reveals all these, no? Shankar, Panchayatan, Dhanga, they reveal the spirit of harmony. So there was a lot of harmony, that is what this temple shows, you know. So it is of Adinath, that is what he was trying to specify. But very famously now you see, he showed you the image outside. Okay, sorry. Yeah. So he showed you one temple outside,
where the beautiful Adinath temple was there, and he showed you the temple where the Parshva temple is there. And then he said that the Parshva temple is installed later on. Originally, it must have been a temple like that, which he was trying to show that is outside, you know, the Adinath temple, the beauty of it. It must have been there. Maybe it was mutilated. And later on, our people, they must have replaced it with a relatively newer, later idol of Parshvanatha. And now people understand it as Parshvanatha temple, but it is originally an Adinath temple. Yes, Mama, sir. He can join there. He can unmute himself. Yes, yes. Please go ahead, sir. No, ma'am, Ravichandran, Shanti sir has joined again. Shanti sir, aap apne aap ko unmute kijiye, sir. Shanti sir? Aap sun sakte hain, Shanti sir? Aaya tak chala gaya lagta. Oh, oh, yes. Shanti sir? Unka audio nahi, madam. Only video is there. Over to you, Priya ma'am. Yeah, once he's done, once he's there, you just let me know. I'll quickly switch over. Yeah. So he said that the Khajuraho, where the temple is in Madhya Pradesh, it is surrounded by so many temples. So it's more than 25 temple complex are there. And when we visited this place, we saw so many foreigners over there. So regularly they would come over there, and of course outside the temples, the entire activities that are happening in our life are depicted. Whether it is related to education, related to environment conservation, related to pleasure, related to warfare, everything is depicted on the outside of the walls of these temples. Like you have in Halibed, Belur, the similar things you have over there also. But once you are done with your material things, when you enter the Garbhagriha, when you enter the sanctum sanitarium of the temple, then it is only the pure detached image of the Tirthankar Paramatman. So that is what he said. The temples would be the center of learning in those days. Whatever you have to teach the people about, whether it is water conservation or environment conservation or social harmony. So all this was depicted in the temples and all that. That's what he's trying to say again and again, that temples are replicas of the social fabric of those days. So like today, we do not have, in today's times, we have all this media and all those things were, that was the media through which the people were informed of their material and spiritual duties. So that is what he tried to say. Is he there, Ravichandra sir? Not here, no? Okay. So Khajur refers to the dates or the pine. So if you go to Khajuraho, it is all full of pine trees and all those. And it is very much deep inside, and that is where the invaders could not enter. That is why these temples remained preserved. Otherwise, they were all, if you go to other places of Madhya Pradesh, they were all mutilated. Like you see in Devgarh, so many mutilated images were there. And even here you see in Khajuraho, the Parshvanatha temple was, the Adinath idol must have been mutilated. And that is why it was replaced with a Parshvanatha idol, you know, so because of the Chamatkar and all those kind of things. So people would have done, but this slab, he talks about the Adinath thing. So these were the little details that he was giving. And he spoke about Ganga, Yamuna, Saraswati. We saw our co-host academic, sir. Ma'am, he joined. Yes. Over to Shanti Swarupji. Over to. Sir, you can unmute. Hello. Meri awaaz ja rahi? Haan, aa rahi hai, sir. Aa rahi hai. Aa rahi hai, sir. Meri awaaz ja rahi? Haan, sir. Aa rahi hai, sir. Aapki awaaz. Aap boliye. Meri awaaz ja rahi hai? Yes, sir. Please continue, sir. Okay. Thank you. तो मैं बात कर रहा था कि ये इस इंस्क्रिप्शन का क्या महत्व है. यह इंस्क्रिप्शन बहुत महत्वपूर्ण है. पहली बात, यह डेट रिकॉग्नाइज करता है 954 सी. दूसरी बात रिकॉग्नाइज करता है कि यह जिननाथ का मंदिर है, यानी आदिनाथ का मंदिर. तीसरी बात रिकॉग्नाइज करता है कि यह पाहिल के द्वारा बनवाया गया, श्रेष्ठी पाहिल बनाया गया, जिसने इस मंदिर के रख रखाव के लिए 7 वाटिकाओं का दान किया. और यह मंदिर की जो वाटिका है, ये नाम महत्वपूर्ण है. वह हिल वाटिका है, चंद्र वाटिका है, लघु चंद्र वाटिका है,
शंकर वाटा, पंचायतन वाटा, आम्र वाटिका, धंग वाटिका, और इसमें से जो शंकर और पंचायतन आम आते हैं, धंग आम आता है वो राग के लिए जुड़ता है क्योंकि धंग के शासन का बना। और महत्वपूर्ण ये है कि यह हार्मोनियस रिलेशनशिप और उन बीच एक सह संबंध धंग के साथ एक सह संबंध स्थापित करता है। महत्वपूर्ण ये है कि धंग के साथ अंतायन कहता है महाराज गुरु ही वाशचंद, यानी वह लोग महज के गुरु हैं, पाहे भी गुरु हैं वाशचंद, यानी जैन परंपरा इस तरीके से एसोसिएट करते हैं वो राजा की जो परंपरा करने वाला था वो भी महाराज हैं, अंग के भी महाराज गुरु हैं। तो यह एक है इन दोनों के कोऑर्डिनेशन। और दूसरी महत्वपूर्ण बात जो पाहिल कहता है वो कहता है तस्य दासस्य दासोऽयं मद्विदुपाल, यानी जो इस मंदिर का रख रखाव करे। देखिए गीत भाव है जैन परंपरा में, ये बात है जैसे महान देती है, वो कह रहा है कि मैं उसे दास भी दास होऊंगा जो इस मंदिर के रख रखाव का काम देगा। पाहिल जैसे, और पाहिल इतना बड़ा आदमी है जो महाराज ढंग के महाराज उसे अपने समक्ष आते दोनों गुरु वाशन। तो इस दृष्टि से या अभिलेख दृष्टियों महत्वपूर्ण होता है। नेक्स्ट आवाज में आ रही ना सर? आ रही है सर, प्लीज कंटिन्यू सर। मेरी आवाज आ रही? हाँ सर, ठीक। अब आपके सामने मंडप के दोनों किनारों पर, यानी अनाल वा भाग के दोनों किनारों पर आपको ये दिखाई गई थी। मतलब ये है कि जैन परंपरा में जो कि पूरी तरह अन्य चीजों से वहां पर काम और अधिकार, काम और दी के साथ उसके बाद देखें डांस और म्यूजिक कारण है। तो कौन है भाई डांस और म्यूजिक काम करने महत्वपूर्ण है। तो आपके बाई तरफ जो मुंह है जिसमें की लंबी है वो है, पंतर है, तनु है, ये सारी चीज प्रेम और से जुड़ी। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि यहाँ पर एक तरफ का जो जटा मुखधारी है और दूसरी तरफ के काम है वो मुकुल, दोनों कम है रहते काम और रति, और उनके ऊपर छंग जो होता है कि उनके ऊपर गायन और काम है, पास में अप्सरा है। लेकिन महत्वपूर्ण क्या है? महत्वपूर्ण है कि मूर्ति जो स्मरु युक्त कामदेव हैं उनके ऊपर दो स्त्रियां एक पुरुष के दाही हिले हुए दिखाई, यानी मन केवल श्रेयस की बात नहीं कर रहा, वो श्रेयस की बात कर रहा है। और वहां पर उन्होंने गलत है उसको भी किया। और आप देखें कि यहाँ पर काम का अतिरेक होने पर स्त्रियां का पकड़ कर ही भी ना है, लेकिन प्रेम आवश्यक है जिसकी चाह प्रेम की बात जैन हरिवंश पुराण कहता है साव काशी ईस्वी का एक स्थल उल्लेख करता है कि जिन मंदिर निर्माण के लिए और मंदिर में
लोगों के आकर्षण के लिए काम और की मूर्तियां बनाई जाए और काम की मूर्तियां बनाई जाए बल्कि उनके इन मूर्तियों के साथ पूजन की बात करता है, तो महत्वपूर्ण है और का संदर्भ दिखाई पड़े। और सबसे महत्वपूर्ण बात, पार्श्वनाथ मंदिर अकेला मंदिर है जिस पर लगभग 4 काम की मूर्तियां मिलती है, इतना कि दूसरे पौराणिक परंपरा के मंदिर पर नहीं मिलती। यानी जो शुरू में कहा कर्म अर्थ काम और से अंत में मोक्ष, यानी सांसारिक जीवन और आध्यात्मिक जीवन के साथ सांसारिक और आध्यात्मिक जीवन के साथ। शांति सर जी, आपकी आवाज पूरी ब्रेक आ रही है, आपकी आवाज टोटल ब्रेक हो रही है, कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है सर। आपकी वॉइस आ रही है लेकिन आप क्या बोल रहे हैं सब ब्रेक हो रहा है सर। मैम ही आवाज आ रही है अब, ठीक है सर। थोड़ा सा नेटवर्क इशू है वहां पर, छोड़ दो हमारे से चल नहीं चल रहा है जी, तो पूरा हमारा चल रहा है। अभी जब आप बोले थे एकदम ठीक है सर। आवाज नहीं आ रही है सर आपकी। हेलो, ओह ये भगवान यार, ऑन कर दो। हेलो, हाँ सर अभी आ रही है सर। क्यों ये प्रॉब्लम हुई है सर? प्लीज कंटिन्यू सर। हेलो, हेलो, यस सर वी कैन हियर यू सर। आवाज आ रही है सर, आप बोलिए। आवाज है मेरी? हाँ आ रही है सर, आपकी आवाज आ रही है। तो मैं कंटिन्यू करता हूँ। हाँ यस सर, कंटिन्यू कर रहा हूँ। यस सर आप कंटिन्यू। नेक्स्ट प्लीज। अब इसके दीवार की तरह है, दीवार सबसे नीचे आपको अंका दिखाई देंगी, दिखाएगी उस साथ ये पूरा का तीनों जो पैनल है या बाल सरा और ब्राह्मणी या जिसे है कि वह पौराणिक परंपरा की देव आकृतियों से विधर देव कृतियों से भर गई है समरा है। उन्हें भी दिक्कत थी, वो सबके साथ रहे थे। आज भी हम देखें तमाम कई ऐसे दृश्य जो कि जिन मंदिरों पर मिलते हैं और यदि परंपरा मंदिरों पर मिलते हैं, तो दृश्य से यह महत्वपूर्ण बात है जिसे कई सारी सारे आप कह सकते हैं कि दृश्य आप इस दिल पर देख पड़ते हैं। ये जैन परंपरा भी वैदिक परंपरा में बाल में बालपतिक जन भी देवजन भी है, अर्थ देवजन भी है, यानी संपूर्ण राजजन के साथ दो मोटे समय और ये देख सरसी से नीचे सरती का कारण है, इससे महत्व बनाता है। जरा इस गेटे आते गेटे देखे इसी फर्ट पे शुरुआत करते हैं, क्या है लटारायण प्लेस नेक्स्ट। आप एक आग कर गए थोड़ा एक आई बैक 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 यस पर तमाम देव आज्ञा आपको देख पड़ रही है, नीचे से देख
लक्ष्मी नारायण, अंजना, बलराम हर के साथ, और अभी महत्वपूर्ण ये कि सभी आकृतियां अपने अपने व्यक्ति सहित निरूपित की गई है, यह महत्वपूर्ण है। और सब व्यास परंपरा है, शु गजबाल, सिंहबाल, कुकबाल, अश्याल, भी, और हम भी जानते हैं कि व्यास वस्ता व्यादो अधिपशुओं एक मिश्र स्वरूप है जो रज शक्ति परीक्षा है, जो जो उसे डिग्निटी दिखाता है। तो यहाँ ये सारी चीज हमें एक साथ दिखाई पड़ती है। प्लीज केवल ये नहीं, एक तरफ अब जरा बहुत ध्यान से हैं, यम शिव लक्ष्मी नारायण जैन यति अंबिका दिखपाल रूप में यहाँ, फिर सुबाल, फिर शो जो वही परंपरा से, फिर उस साथ यहाँ पर है सराफ के साथ लक्ष्मी नारायण, नारायण के गा और चक्र साथ हैं, लक्ष्मी के साथ हैं, फिर बिब्याल और उस बाद अंबिका, यानी अच्छी अंबिका क्योंकि हमें आम्रलुम है और गोल बालक, यानी उन्होंने कोई आज नहीं था, उन्होंने साथ साथ इन सारे चीजों को बनाया। इसलिए नेक्स्ट, यस सर, सिर्फ 10 मिनट और है सर। उसी दीवारी जो क्षेत्रिका है, जो पश्चिमी दीवार है, उस दीवार पर दक्षिणी पश्चिमी पश्चिमी दीवार है, दक्षिणी भीतर उप तीर्थंकर दीवार वही लगी है, शंकर और शंग एक पर तिरकर ध्यान मुद्रा में बैठे हुए, दूसरे कर जिसकी चार से कर दी हुई कि ये दो मुद्राएं तपस की मुद्रा है, कि तीर्थंकर इसी रूप में खाए जाएंगे क्योंकि वो बड़े जिसे हम कहते हैं कि सांघिक उनसे दूर, बल्कि इसके से हम कहते हैं कि ध्यान त्याग और तपस्या प्रतिरूप तो रूप में दिखाया गया, और साथ साथ उनमें वो सारे अष्ट प्रहार के सारी चीज दिखाई पड़ेंगे, और फिर उन्हीं के साथ तीर्थंकरों के साथ नीचे वाले तीर्थंकर के साथ दो सराएं दी, उनके पक्ष में एक तरफ आमरती है तो दूसरी तरफ विश्व। महत्वपूर्ण ये है, ये इससे समरसता का भाव हो सकता है कि उन्होंने कोई भेद नहीं किया, उनमें वो साथ साथ चले, अभिलेखता है साथ चलो, मूर्तियां साधने को कहती हैं, भेद हमने बना लिया, और परिणाम ये होता है कि हम केवल अपने धर्म वाले तो जाते हैं बस अंदर चले आते हैं, उन्होंने भी देखा, बाहर वाले आते हैं गाइड उनको ले जाके उन दिखाते हैं जहां काम शिका अंकन है, इन मूर्ति ये पूर्ति संदर्भ की बात है, उसे उसे न देखता है न दिखाता है, लेकिन जब ये संदर्भ जुड़ता है तो पूर्ण हो जाता है। उस समय की सोच क्या थी, उस समय के लोग क्या थे, और यह आज के लिए भी उतना महत्वपूर्ण है। क्यों है? क्योंकि हम वैदिक पौराणिक परंपरा हो या जैन परंपरा हो, ये दोनों परंपराएं मूल जो है वह भारतीय संस्कृति का ही अंग है, और यह जैसे एकम स्विप्रा बहुधा बदन की बात होती है कि सत्य एक है, उसे अलग अलग कहने दोनों अपने आ करो, लेकिन दोनों साथ साथ चलो तभी भारत की निष्ठा है, और इस का संदेश देती है मूर्तियां। नेक्स्ट हमने बात की थी गर्भी में बाहुबली की मूर्ति, अभी कल आपने देव पे देखा था कि बाहुबली को उन्होंने शंकर के समकक्ष ले जा खड़ा कर दिया, लील खजुराहो का शिल्प गर्भगृह के दक्षिण दीवाल पे है, पथ वाले दीवाल पे है, ऊपर में छोटी सी मूर्ति बाहुबली की, तावरियां चल रहे हैं, विद्याधर उन्हें निकाल रही है, और साथ में आप गंबर वेश है गंबर परंपरा की, और सर पे आपने उन लतावलरी के साथ साथ और वृश्चिक चलते हुए दिखाई रहे जो उनकी तपस्या की गहनता को प्रकट करते हैं, लेकिन क्या है देवगढ़ से अलग से हैं,
यहाँ पर केवल एक आया गया का ध्यान था कि तीर्थंकर नहीं है, सारे अर्णा फलेलिया होते हुए होने के बाद भी वह केवल ही है और इसलिए उन्हें एक छत्र आ गया। और दूसरी तरफ जो सदर्ण फेसार्ट के यानी साउथ अलवाल पे सती की प्रतिमा है, आप देखिए कितनी सुंदर प्रतिमा। और मैंने कल भी कहा कि सरस्वती की जो प्रारंभिकतम प्रतिमा है वह जैन परा से मिलती है, जो सुंदरता है वह जैन परम से मिलती है। और क्यों मिलती है? क्योंकि सरस्वती को जिन वाणी कहा गया, जो जिनों जिनों की कहा गया, उनकी अधात्री देवी कहा गया। और इसीलिए कि किसी भी किसी धर्म किसी समाज का ज्ञान के साथ एक अनास्त्री संबंध है, रिकॉग्नाइज करती है सरस्वती। और देखें पूरा ऊपर दो बने हुए हैं, हाँ तीर्थंकर जोड़ के उन्हें धर्म धर्म या कि जैन धर्म संबंधित है, लेकिन अगर आयुध और तमाम तुम्हें चाहे वो कला हो चाहे वो हो पुस्तक हो वरद मुद्रा हो जल हो पत्र हो तमाम चीजों को देखे तो ये वैदिक परंपरा से अलग नहीं, लेकिन शांति स्वरूप दोनों में समान रूप पूजना। और आज भी हम देख शांति स्वरूप जी हमारे नवरात्र हो हम अभी दोनों परंपरा तो ये महत्वपूर्ण है। शांति स्वरूप जी समय हो गया है, आपको जल्दी से समाप्त करना है। शांति सर एक महत्वपूर्ण यह दक्षिण तरफ के वो भाग है जो मूल शिखर और शिखर के बीच मध्य भाग, और इसकी महत्वपूर्ण बात यह है कि यहां पर आप देखें शुरू में शास्त्र चर्चा है, फिर दूसरी तरफ एक आकृति एक स्त्री आकृति से के साथ बैठी हुई है, यानी वह अशोक वाटिका सीता अंकन है जो कि रेयरेस्ट अंकन है और वो नाथ मंदिर पे मिलता है। उसके अलावा हनुमान वहां पे है के नीचे एरोटिक फिगर अप्सरा, अप्सरा के बाद देखें कि एक अंबिका में अंबिका जैन यक्षी अंबिका बैठे दिखाए गए, यानी जैन परंपरा शास्त्र महत्व तो चलिए अंत हम लोग फटाफट बैठ महत्वपूर्ण है कुल मिला के हम जरा स्लाइड फटाफट चला सर समय बीच में इंटरप्शन का हुआ। यह भी बहुत महत्वपूर्ण मूर्ति है, मूर्ति राम कथा के परंपरा से जुड़ती है। देखे राम सीता मान है विवस्तना रावण है जो कि सीता से भिक्षा, यानी पूरे रामायण को जोड़ता है। और महत्वपूर्ण यह कि राम के पक्ष में छोटी सी मूर्ति है जो हनुमान की मूर्ति और हनुमान के से जो हाथ है वह पालित नाम है, और ये बहुत महत्वपूर्ण आता है। फिर कभी चर्चा नेक्स्ट प्लीज पड़ा और मां का शत सहित आलिंगन मुद्रा इस प्रकार अंकित है जो कि पारनाथ मंदिर में मिलता है। यह है सह साक्षी का सब। नेक्स्ट प्लीज नेक्स्ट यक्षियों का अंकन और अप्सराओं का खजुराहो की सुंदरम अप्सरा मूर्तियां भी पार्श्वनाथ मंदिर पर ही मिलती। और आप देखें कि उस काल में नृत्य संगीत का कितना बड़ा था कि जो सहायक आकृतियां हैं वह मूल के घुटने या घुटने से जरी से जरा सा वो जो जो कुशल वेल्स हैं उसको उसको स्टैंड करता है, क्योंकि जीवन नृत्य गीत का भी उतना ही महत्व है। और आप देखें नूपुर पे आंख में अंजन लगाते हुए और अंजन लगे हुए तो हाथ में दर्पण है पैर में अलता लगाते हुए। नेक्स्ट
पत्र लिखा है, पत्र लिख हुई पुत्र बनना है, पुत्र के साथ वस्त्र जगना है, एरोटिक फिगर। और ये पथ के अंदर, पाष्ट मंदिर के अंदर आपको मूर्तियां। नेक्स्ट प्लीज। इसके अलावा मंदिर पर जो आठ दिशाओं के रक्षक हैं, अष्ट दिक्पाल हैं, उनका जैसे ब्राह्मण परंपरा के मंदिर पे हमें अष्टपालों का अंकन मिलता है, उसी परंपरा में भैरव हैं, ईशान हैं, अग्नि हैं, इनका अंकन हमें इसी परंपरा में मिला है। आप मैंने सुना और बीच में डिस्टर्बेंस हुआ जिसके कारण बहुत सारी चीजें गड़बड़ हुई, कोई बात नहीं, तकनीक से हम नहीं लड़ सकते, लेकिन फिर से आप सभी बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर, इट वॉज अ वंडरफुल सेशन। बहुत अच्छे से आपने हर एक चीज को बारीकी से आपने हम लोगों को समझाया, बहुत अच्छे से आपने एक एक चीज को स्पष्ट से बताया कि कैसे वो आदिनाथ से वो मंदिर, कैसे टाइम पीरियड के बाद पार्श्वनाथ के मूर्ति की कैसे स्थापना हुई, स्थापना वहां पे हुआ, ये सब चीजें आपने बहुत बारीकी से बहुत अच्छे से बताया। बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत बहुत धन्यवाद। और ये खजुराहो टेम्पल देखने का अभी तो बहुत मन में जिज्ञासा भी हो रहा है कि जल्द से जल्द हम भी उस जगह पे पहुंचे और इन सब चीज को लाइव अपनी आंखों से देखें। थैंक यू सो मच सर, यू हैव डन अ लॉट ऑफ एफर्ट्स और बहुत कुछ आपने इस पे काम किया है, इसके लिए हम बहुत बहुत आभार हैं, बहुत बहुत थैंक यू सर। नाउ आई विल रिक्वेस्ट प्रिया मैम टू गिव अ कंक्लूजन स्पीच। कैन वी हैव द रिस्पॉन्स फ्रॉम द ऑडियंस, एनीबॉडी वांट्स टू इंटरैक्ट विद द ऑडियंस विद द स्पीकर? शांति सर, थोड़ी तकनीकी कठिनाइयां आ गई थी, आवाज ब्रेक हो रही थी, लेकिन आपकी मेहनत और इतने क्लैरिटी से, मतलब जो इमेजेस आपने शूट किए हैं और आपने रखा है वो बहुत एविडेंट था, आपकी मेहनत वहाँ पे दिख रही थी। और एक पार्श्वनाथ मंदिर की इतनी कलाकृति है तो दूसरे मंदिरों की, आपने कहा 25 मंदिरों का वो कॉम्प्लेक्स है ना, तो और कितने मंदिर है, और सिर्फ खजुराहो की बात नहीं, और भी दूसरे जो खजुराहो में जो चारों तरफ जो मंदिर है, मतलब मंदिर इतने सारे होंगे, तो पूरे एरिया में, पूरे मध्य प्रदेश की बात करें तो कितने मंदिर है, तो देयर इज नो एंड, यू नो, आपका एक जीवन पर्याप्त नहीं है जैन धरोहर को या भारत की कलाकृतियों को देखने के लिए। सो द मैसेज दैट वी वांट टू गिव इज कि आप लोग यूरोप, लंदन, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया के टूर करते हैं तो आपके बच्चे क्या है, आपसे दूर चले जाते हैं, लेकिन आप छुट्टियों में अपने बच्चों को इन जगहों पर लेकर जाइए, वहां पर जो फिलॉसफी, जो कल्चर है, जो हिस्ट्री है, जो हेरिटेज है, वो आप अपने बच्चों को बताएंगे तो दे विल प्रिजर्व इट एंड दे विल गेट मोर एसोसिएटेड विथ यू, है ना। दिस इज द वे टू बिल्ड अप द हार्मोनी बिटवीन द टू जनरेशन, द जनरेशन गैप कैन बी व्हाट टू से नैरोड डाउन। सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हमें हमारे हेरिटेजेस को प्रिजर्व करना है। द प्रोग्राम दैट इज डन बाई द फोर ऑर्गेनाइजेशन इज ओनली हम्बल बिगिनिंग इन दिस direction. We would like to do more and more such programs, and please help us to take all this to your children. So wherever there are schools, Jain schools, colleges, etc., I will request all my people to take the training under these experts and go and make these presentations in different avenues. Subha Jain has raised her hand, ma'am. Subha Jain. Yes. We were expecting the audience to respond, to interact with the speaker. Shubha Jain, you can ask your question directly to the presenter. So, Jai Jain, sir. Sir, मैं ये पूछना चाह रही थी कि सर जैन धर्म वीतरागता को प्राप्त है, तो सर उन मंदिरों के अलंकरण में इस तरह के जो काम से युक्त जो प्रतिमाएं हैं उनका किस रीजन से उनको बनाया गया होगा? सर आप अनम्यूट करिए शांति स्वरूप सर। कल भी मैंने कहा था और आज फिर कह रहा हूं, किसी भी धर्म, किसी भी समाज का विकास समय, उसकी अवधारणा और समाज के साथ होता है। हम दो जगत में एक साथ जीते हैं, एक सामान्य जगत, एक आध्यात्म जगत है जिसके लिए हम प्रयत्नशील हैं, और एक भौतिक जगत है जिसमें हम जीते हैं। हमारा प्रयास भौतिक जगत से आध्यात्म जगत के जाने का एक प्रयास है, लेकिन दोनों
की अपनी अनिवार्यता है, दोनों का अपना एक संबंध है। महत्वपूर्ण ये है कि जहां खजुराहो के अन्य वैदिक पौराणिक परंपरा के मंदिरों पर उद्दाम अवस्था में दिखाया गया, उतना पार्श्वनाथ मंदिर पे या किसी अन्य जैन मंदिर पे नहीं उतने उद्दाम अवस्था में दिखाया गया। लेकिन समय के आघात से, उन काल की परिस्थितियों से बच पाना भी संभव नहीं, इसलिए बहुत ही कम मात्रा में लेकिन पार्श्वनाथ मंदिर पर भी कुछ अंकन दिखलाई पड़ते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात, हमने आपको एक संदर्भ दिया था और वो संदर्भ था हरिवंश पुराण का, जिसमें वह कामरति की चर्चा करते हैं और कहते हैं कि दर्शकों के कौतुक उनके आकर्षण के लिए काम और रति की मूर्तियां बनाई जाए, यानी काम और रति जो कि प्रेम के प्रतीक है, उनकी मूर्तियां बनाने का अनुमोदन शास्त्र करता है, 783 ईस्वी का शास्त्र करता है। तो फिर ये मूर्तियां, और फिर हम सांसारिक जगत में हैं तो इन सारी चीजों से। तीसरी बात, कर्म क्षेत्र को, चाहे वो वैदिक परंपरा हो चाहे वो जैन परंपरा हो, कर्म क्षेत्र को सभी ने माना है, सभी ने उसकी महत्ता को स्वीकारा है, और इसलिए इन दृष्टियों से हाँ, इस बात को स्वीकारा जा सकता है कि जैन परंपरा में वैदिक पौराणिक परंपरा की तरह उद्दाम दृष्टि से उतने सारे अंकन नहीं हुए जितना कि आपको वैदिक पौराणिक परंपरा में देखने को मिलता है। तो इसलिए थोड़े बहुत अंकन आपको ये जो हमने दिखाया आपको, दो या तीन इस प्रकार के अंकन दिखाई पड़ते हैं। नेक्स्ट प्लीज। धन्यवाद सर, बहुत बहुत। एनी अदर पर्सन वॉन्ट्स टू? सर मेरा एक प्रश्न है सर। सर और मैम बताएं मैं आपको मेरा प्रश्न है कि वो जो एक मेरा प्रश्न है कि वो जो एक लायन लाइक फिगर है, वो शार्दूल है, तो उसके बारे में क्या है सर? बहुत सारी जगह पे वो देखने को मिला, ऐसा है लायन लाइक स्ट्रक्चर नियर द इमेजेस आउटसाइड द वॉल्स ऑफ द टेम्पल। उसे कई कई नामों से जाना जाता है। दक्षिण भारत में उसे शार्दूल कहते हैं, याली कहते हैं, उत्तर भारत में उसे ब्याल कहते हैं। वस्तुतः हम ये है कई शक्तियों का समन्वित रूप, ब्याल, शार्दूल, व्याली, और यह जो इहामिक की जो प्रारंभिक परंपरा थी उसका डेवलपमेंट थी। ये जैसे हाथ का विकास आप देखें, हम सभी के दो हाथ होते हैं, तीर्थंकर भी दो हाथ में दिखाए जाते हैं, लेकिन वैदिक पौराणिक परंपरा में और जैन, इवन जैन परंपरा में भी, कल ही मैंने दिखाया था आपको कि वह दो हाथों से शुरू होती हैं, चक्रेश्वरी दो हाथों से शुरू होती है और विंशति भुज तक पहुंच जाती है। याली, याजी नहीं, याली, वाई ए एल आई। तो यह काल के सापेक्ष होने वाले अवधारणाओं का परिणाम होता है। जैसे अब आपके सामने एक प्रश्न और डालता हूं, आपके उत्तर में प्रश्न डालता हूं, तब इससे उत्तर नहीं लेंगे। गुप्त काल में ज्यादातर वराह मूर्तियां क्यों बनी? इसलिए बनी क्योंकि गुप्त शासक अपने आप को परम वैष्णव कहते थे, तो विष्णु को उन्होंने वो किया और धरणी बंध उन्होंने कहा, उनकी एक उपाधि है धरणी बंध, जिन्होंने धरणी का उद्धार किया, और वराह अवतार में विष्णु ने क्या किया? धरती का उद्धार किया। तो एक तरीके से राजा या वह व्यक्ति या वह जो बनवाने वाला है वह अपने आप को रिकॉग्नाइज कर रहा है उस ब्याल के माध्यम से। तो एक तरीके से यह
पशु शक्ति का एक दूसरा शक्ति शक्ति एक तरीके से टोटली पावर पावर को रिकॉग्नाइज करते हैं. नेक्स्ट प्लीज. ठीक है सर, धन्यवाद सर, धन्यवाद सर. एनीबडी एल्स? अदरवाइज वी आर क्लोजिंग द मीटिंग. मैम टुमारो अनाउंसमेंट्स मैम. यस यस यस, दैट्स व्हाट सुनीता हैज टू. सभी सभी को धन्यवाद. जय जिनेंद्र. जय जिनेंद्र. आई एम डॉक्टर देव कुमार जैन फ्रॉम दिल्ली. Thank you, Professor Sinha Saab. There was some problem, but I think it was being rocking. मैं सभी से क्षमा चाहता हूँ. तकनीक में मेरा बस नहीं है, हम सभी का बस नहीं है. So, I just want to share with you, Professor Sinha. I have been Delhi last 42 years. I could talk to Raj Gharana ka Bundelkhand ka. Then he explained to me the real concept which you mentioned it. I am telling from the grassroots level. The in between about 1000 years back, people started losing interest in their job. And even through the war, it was such a problem. So they had to introduce to that. So he gave me the insight, two of the people who are from that Raj Gharana, the Bundelkhand Rajas. So I just want to tell you, this is true. What you are telling is correct. They wanted to show the samanmay roop se lana cha rahe the. Ki log bhulne lage the apna kaam mein. Jo chatri hota hai, aam utana padta hai. And they had problem. It gave me an insight. I was really puzzled. What is this very? और आप जब सर देव सर जब आप बहुत डीप में जाएंगे तो आपको विचार करना पड़ेगा कि कारण क्या है कि सारे तीर्थंकर छत्री उससे आ रहे हैं. तो कहीं कहीं वो एक सामाजिक समरसता का भाव बनता है. और वही क्यों आप देखें कि वैष्णव परंपरा के पुजारी आज भी जैन मंदिरों में काम करते हैं, वही पुजारी हैं. ये समरसता नहीं तो क्या है, क्या है? और जिस जो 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 सवा बेल गोल का इतना बड़ा बाहुबली का की मूर्ति का निर्माण कर रहा है चामुंड रहा है, वह सामंत है, वह स्वयं राजा है. तो एक सोशल रिलीजियस और पॉलिटिकल ये सारे वर्चस्व तो हमें दिखाई पड़ते ही हैं. और इन सारी चीजों के साथ चलना पड़ेगा. बहुत बहुत धन्यवाद. बहुत बहुत धन्यवाद शांति सर आपका. धन्यवाद सुनीता. एंड कल के लिए इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट है. कल अपना सेशन 7 बजे चालू होगा और 2 घंटे का प्रेजेंटेशन रहेगा. 4 लोग कनक अजीत दास सर, रविचंद्रन सर, नीलकेशी और सेल्वमणि. दे विल ब्रिंग टू यू द वेराइटी दैट इज देयर इन द स्टेट ऑफ तमिलनाडु. सो प्लीज जॉइन अस एट 7 o'clock टुमारो ऑल ऑफ यू. And we'll be having our Bhattarakji from Mel Chittamur and Tirumalai in their August presence. We will be doing the session tomorrow. And we'll have our chief guest also tomorrow in the form of kaun hai apne kal ke liye Suresh Ji Mutha from MM Exports. Okay. And then we'll be having MK Jain Saab. He will be the chief guest tomorrow. So all of you please join us tomorrow. Thank you all details for joining the WhatsApp, us today. WhatsApp group. Yeah. Thank you all for joining, and we'll be posting the Ravi message sir. Links for tomorrow. Thank you, sir. Ravi over sir, to song. Ravi Chandran, sir. Thank you, everyone. Sabhi ko ek baar phir se dhanyawad. Shuddhatam hai mera naam, matra janana mera kaam, mukti puri hai mera dham, milta jahan. शुद्धातम है मेरा नाम, मात्र जानना मेरा काम, मुक्तिपुरी है मेरा धाम, मिलता जहां पूर्ण विश्राम. जहां भूख का नाम नहीं है, जहां प्यास का काम नहीं है, खांसी और जुकाम नहीं है, आधि व्याधि का नाम शिव सुंदर मेरा धाम, शुद्धातम है मेरा नाम, मात्र जानना मेरा काम, शुद्धातम है मेरा नाम. स्वयं पर भेद विज्ञान करेंगे, निज आत्म का ध्यान करेंगे, राग द्वेष का त्याग करेंगे, चिदानंद रस पान करेंगे.
जानना मेरा काम, मुक्तिपुरी है मेरा धाम, मिलता जहां पूर्ण विश्राम। जय जिनेंद्र।